खुशियों में सबकी मैंने अपनी खुशी को तराशा है। खुशियों में सबकी मैंने अपनी खुशी को तराशा है। मैं दीपक हूं, मेरा नाम ही मेरी परिभाषा है। तो जैसे कि मेरा नाम दीपक है और मैं दूसरी बार इस प्लेटफॉर्म पे आया हूं, तो मैं एक गज़ल के साथ अपनी बात शुरू करता हूं कि मैंने लबों की हंसी को आंसू में बदलते देखा है। मैंने लबों की हंसी को आंसू में बदलते देखा है। हाँ, मैंने इश्क का तमाशा बनते देखा है। और हिफाजत में जिसकी उठाए थे हाथ मैंने, हिफाजत में जिसकी उठाए थे हाथ मैंने, उसी के हाथ अपने हाथों को कटते देखा है। और मुस्तकबिल को जिसके अपना आज लगाया दांव पर, मुस्तकबिल को जिसके अपना आज लगाया दांव पर, फिर अपने आज को अतीत बनते देखा है। और लास्ट की 2 लाइन इस गज़ल की कि गुरूरे हुस्न ने उड़ाया मजाक मेरे जज्बातों का, गुरूरे हुस्न ने उड़ाया मजाक मेरे जज्बातों का, मैंने अपने खतों को अखबार बनते देखा है। और अगली गज़ल है, ये इसमें फ़र्क बताया जा रहा है। क्या फ़र्क था? तो फ़र्क बहुत था उसकी और मेरी मोहब्बत में, फ़र्क बहुत था उसकी और मेरी मोहब्बत में, बेवजह नहीं इतनी दूरियां हो गई। मैंने उसके हर सितम को भुलाया भूल समझकर, मेरी छोटी सी खता भी गुनाह हो गई। और नारीवाद के इस दौर में लड़कों की कौन सुनता है, नारीवाद के इस दौर में लड़कों की कौन सुनता है, निकाल के सारे दोष मुझ में वो सबके सामने खड़ी हो गई। और चेतना जी चली गई, उन्होंने अदालत और वकील की बात करी थी, तो ये 2 लाइन उनके लिए थी। सजी थी मोहब्बत की अदालत उसके मोहल्ले में। मैं दोबारा मतलब से जोड़ता हूँ कि नारीवाद के इस दौर में लड़कों की कौन सुनता है, निकाल के सारे दोष मुझ में वो सबके सामने खड़ी हो गई। और सजी थी मोहब्बत की अदालत उसके मोहल्ले में, लिहाजा हुई उम्र कैद मुझे वो बाइज्जत बरी हो गई। ये एक छोटा सा ख्याल है, 4 लाइन है कि बिछड़े इस दफ़ा ऐसे मिलने की आस नहीं, बिछड़े इस दफ़ा ऐसे मिलने की आस नहीं, कट तो रही है तुम्हारे बगैर मगर कुछ खास नहीं, कट तो रही है तुम्हारे बगैर पर कुछ खास नहीं। और भुलाने को तुम्हें लड़ना खुद से ही पड़ा, भुलाने को तुम्हें लड़ना खुद से ही पड़ा, यकीन मानो रिश्ता खत्म हुआ है जज्बात नहीं। तो अगली एक गज़ल है, इसका उन्वान है, इसका शीर्षक है याद है। अच्छा होगा लाइन के बाद अगर आप भी मेरे साथ प्यार भरे लहजे में याद है ये वर्ड दोहराना है बस। और ये होता है ना कि मतलब बिछड़ जाते हैं, फिर कुछ महीनों बाद कुछ बात याद आती तो मुस्कुराते रहते हो अकेले में ही, ऐसे करती थी ऐसे करती थी। तो तेरा वो हक से मुझे अपना बताना याद है, तेरा वो हक से मुझे अपना बताना याद है, और मेरा बात बात में हर बात तुझे बताना याद है। तो दोबारा याद ऐसे जुड़ते हैं कि तेरा वो हक से मुझे अपना बताना याद है, और मेरा बात बात में हर बात तुझे बताना याद है। और यूं तो बातों का सिलसिला चलता था रात भर, पर बात बात में तेरा बात भूल जाना याद है। और फिर आगे है कि बेवजह छोटी छोटी बातों पे रूठ जाना तेरा याद है, बेवजह छोटी छोटी बातों पर रूठ जाना तेरा, और तेरी गलतियों पर माफ़ी मांगकर मनाना मेरा याद है। और रात की खामोशी में करवटें बदलते हुए तेरा वो फुसफुसाना, रात की खामोशी में करवटें बदलते हुए तेरा वो फुसफुसाना, फिर हल्की सी आहट सुन घबराकर फ़ोन काट देना याद है। और अक्सर ऐसा होता है मिलने जाते हैं और देर हो जाती तो गुस्सा हो जाती है। तो हर दफ़ा वसल के दिन मेरा लेट हो जाना, हर दफ़ा वसल के दिन मेरा लेट हो जाना, और फिर मुझे आते देख तेरा गुस्से में मुंह फेर लेना याद है। फिर अपनी बात तेरी सहेली से तुझे समझवाना, फिर अपनी बात तेरी सहेली से तुझे समझवाना याद है, और घर जाते जाते तेरा मुड़ जाना याद है। और इसकी लास्ट 2 लाइनें हैं, उनसे जोड़ता हूँ कि
बात करते करते अचानक तेरा मुझे चूमना, बात करते करते अचानक वो तेरा मुझे चूमना, मेरे गालों को तेरे होठों का वो एहसास याद है। और अब 4 लाइनें एक लड़की की तरफ से हैं कि पहले ना कभी दिल इस कदर प्यार में झूमा था, खामोश थी जिंदगी मन का हर कोना सुना था। पहले न कभी दिल इस कदर प्यार में झूमा था, खामोश थी जिंदगी मन का हर कोना सुना था। और मिलकर उससे हुआ एहसास अहदे वफा का, उसने मेरे लबों को नहीं मेरे माथे को चूमा था। और ये आखिरी 4 लाइन विवेक भाई को जैसे उन्होंने कहा कि जरूरी नहीं कि दिल टूटे तभी शेर लिखता है कोई। तो खुश हूँ मैं आज में गुजरे कल से ना कोई गिला है, खुश हूँ मैं आज में गुजरे कल से ना कोई गिला है। मिली हो जो तुम मुझे खुदा ने दुआ को मेरी कबूल किया है। और ये ज़रूरी नहीं अधूरी मोहब्बत ही किसी को शायर बनाए, ये ज़रूरी नहीं अधूरी मोहब्बत ही किसी को शायर बनाए। मुझे ये हुनर मेरे मुकम्मल इश्क से मिला है। बहुत शुक्रिया।